بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبي الله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد إن طبيعة هذا الدين وروحه تقتضي أن نستعمل قوته الذاتية بدلا من الاعتماد على وسائل القوة والتأثير الخارجية اعتمادا زائدا تاركين هذه القوة الكامنة في الصدور وراء الظهور وأن نتقدم بحمل لواء هذا الدين ونشر دعوته باختيار المنهج النبوي في الدعوة والهداية والقيادة وأسلوبه الممتاز في الكفاح لدين الله والجهاد لإعلاء كلمة الله والمحافظة على أصالته ومعرفة طبيعته وتذوق حلاوته وصيانة روحه المشرقة وصفحته البيضاء التي تراكم عليها الغبار بتأثير البيئة الفاسدة والجو الموبوء ووجودنا بين الجاهليات الحديثة وتياراتها العنيفة التي تلاحقنا من كل جانب اس دین کی طبیعت اور اس کا مزاج وروحه اور اس کی روح تقتضی تقاضا کرتی ہے کہ ہم اس کی ذاتی طاقت کو استعمال کریں دین کی جو روحانی طاقت ہے اس کو ہم استعمال کریں اس کو اختیار کریں بدلاً بجائے اس کے کہ ہم اعتماد کریں طاقت اور تاثیر کے خارجی وسائل اور ذرائع پر طاقت اور قوت کے خارجی وسائل اور ذرائع پر اعتماد کرنے کے بجائے ہمیں دین کی اندرونی طاقت کو استعمال کرنا چاہیے اعتماداً زائداً زیادہ اعتماد نہیں کرنا چاہیے خارجی وسائل پر اس کے بجائے دین کی قوت ذاتیہ کا استعمال کرنا چاہیے بدلاً میں نے بجائے اس کے بدلے میں ہم یہ کریں قوت ذاتیہ پر اعتماد کریں بدلاً اس کے بدلے میں کہ ہم اعتماد کریں قوت تاثیر خارجیہ پر یہ نہ کریں اس کے بجائے قوت داخلیہ پر اعتماد کریں تارکینا ہذہ القوۃ الکامنہ ہم کو خارجی وسائل پر اعتماد نہیں کرنا چاہیے چھوڑتے ہوئے باطنی طاقت کو کامنہ معنی جو چھپی ہوئی طاقت ہے فی الصدور سینوں میں اس طاقت کو نہیں چھوڑنا چاہیے اس طاقت کو چھوڑتے ہوئے ہمیں یہ خارجی وسائل پر اعتماد نہیں کرنا چاہیے وراء الظہور جو سینوں میں تو طاقت چھپی ہوئی ہے اور ظاہر ہونے سے پرے ہے وہ یعنی ظاہر نہیں ہو رہی ہے ظہور میں نہیں آ رہی ہے بلکہ دلوں میں جو طاقت ایمانی ہے اس پر اعتماد کرنا چاہیے جی اس کو چھوڑتے ہوئے کا تعلق ہے اس سے اعتماد علی وسائل القوا سے کہ وسائل خارجیہ پر اعتماد نہیں کرنا چاہیے اس طاقت کو چھوڑ کر جو طاقت دلوں میں چھپی ہوئی ہے وراء الظہور اور ظاہر نہیں ہو رہی ہے ظاہر ہونے سے پرے ہے وَأَنَّ تَقَدَّمَ بِحَمْلِ لِوَاءِ هَذَا الدِّينِ اور ہمیں آگے بڑھنا چاہیے اس دین کے جھنڈے کو اٹھانے کے لیے اس دین کے جھنڈے کو اٹھا کر کیا کرنا چاہیے آگے بڑھنا چاہیے ونشر دعوتہ اور اس کی دعوت کو پھیلانے کے لیے دعوت دین کو عام کرنے کے لیے آگے بڑھنا چاہیے باختیار المنہج النبوی فی الدعوت والہدایت والقیادہ نبوت منہج نبوت کو اختیار کرتے ہوئے جو دعوت اور ہدایت اور ارشاد اور قیادت کا دعوت نبوت ہے منہج نبوت ہے اس کو اختیار کر کے اور اسلوب ہی اور منہج اسلوب نبوت کو اختیار کر کے الممتاز
जो मुमताज़ और ख़ास उसलूब है, मनहज नबूवत है और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख़ास उसलूब है, उसको इख्तियार करके फिल किफ़ाहे लिदीनिल्लाह, अल्लाह के दीन के लिए जद्दोजहद करने के सिलसिले में। किफ़ाह माने जद्दोजहद करना, काफ़ाहा युकाफ़िहु मुकाफ़हतन माने मुवाजहा करना, जिहाद करना, मुकाबला करना, यहाँ मुराद है जद्दोजहद। अल्लाह के जिहाद की जद्दोजहद करने का जो उसलूब नबवी मुमताज़ है उसको इख्तियार करना चाहिए। और एलाए कलिमतुल्लाह के लिए जिहाद करने का जो मनहज नबूवत है, वल मुहाफ़ज़त अला असालतिही, और दीन की असालत को यानी असली रूह को बाकी रखते हुए, मुहाफ़ज़मन हिफाजत करना, दीन की असली रूह की हिफाजत करते हुए, व मारिफत तबीयती ही और दीन के मिजाज को पहचानते हुए, व तज़व्वुक़ हलावती ही और दीन की हलावत का मज़ा लेते हुए, व सियानत रूहिल मुशरिका और दीन की नूरानी और चमकदार रूह की हिफाजत करते हुए, मुशरिक माने रोशन, दीन की रोशन रूह का तहफ्फुज़ करते हुए, और सफ़हतिल बैदा और दीन के नूरानी चेहरे को महफूज रखते हुए, दीन की नूरानी सूरत को महफूज रखते हुए, सफ़हा सफ़हतुल वज़ह कहते हैं चेहरे को, तो यहाँ मुराद वही है दीन की सूरत, दीन की रूहानी और नूरानी सूरत को महफूज रखते हुए। अल्लती तराकम अलैहा अल-गुबार, जिस पर के गुबार चढ़ गया है, जिस नूरानी शक्ल सूरत पर, दीन की सूरत पर क्या चढ़ गया है, तरा का माने अट गया है, अटना जानते हैं, एक के ऊपर एक चढ़ जाना, तरा का मा ढेर हो जाना, जिस पर लग गया है गुबार का ढेर, गुबार तह बतह जिस पर क्या हो गया है, जिसकी शक्ल सूरत पर गुबार छा गया है, तह बतह तरा का मा तह बतह छा जाना, बेतासीर बीअत फासदा और दीन कि इस सूरत पर गुबार क्यों आ गया है, बुरे माहौल के असर से, बितासीर बीअति फासिदा बुरे माहौल के असर से, वल जव मौबू और वबा आमेज़ फ़ज़ा से, वबा आमेज़ वबा और बीमारी वाली फ़ज़ा की वजह से, मौबू वबा से बना है, मौबू उन इसमें वबा का क्या है, इसमें मफ़ऊल मतलब वबा से जो मुतासिर फ़ज़ा है, तो बीमारियों जरासीम वाली फ़ज़ा जो है, मतलब यहाँ मुराद है अखलाकी बिगाड़ की, अखलाकी अमराज में मुबतला जो फ़ज़ा है उस फ़ज़ा के असर से वबा उन से बना है, मौबू उन वबा ज़दा वबा आमेज़ मुतासिर जरासीम से पुर, जरासीम से लबरेज जो फ़ज़ा है वो वजूदीना और क्यों उस पर और हमारे अक्ल पर वो चढ़ गया गुबार, हमारे नई जाहिलियत के दरमियान रहने की वजह से, बेतासीर वजूदीना हमारे रहने की वजह से, बैनल जाहिलियत हदीसा जदीद जाहिलियत के दरमियान, एक जाहिलियत कदीम थी और 5वीं सदी 6ठी सदी ईस्वी की और ये जाहिलियत जदीदा है 20वीं सदी 21वीं सदी और अब तो 22वीं सदी और 23वीं सदी की, जाहिलियतुल क़र्निस 20 पहले किताब लिखी थी, अब है जाहिलियतुल क़र्निस 20 ही तो चल रही है, 20वीं तो सदी जी 20वीं सदी 21वीं हो गई है, अलहादी वाले 20 होगा, पहले लिखी थी किताब 20वीं सदी में मोहम्मद कुतुब ने जाहिलियतुल क़र्निल 20, अब लिखना पड़ेगा जाहिलियतुल क़र्निल 21, तो यह है जाहिलियत जदीदा, मतलब इस ज़माने में जो जाहिलियत है, तो जाहिलियत जदीदा के दरमियान रहने की वजह से, तैयारातिहल अनीफा और उसके सख्त धारों में बहने की वजह से, तैयारा तैयार मन धारा मौजें, उसकी सख्त मौजों में
घुसने की वजह से, अनीफ मन सख्त, अल्लति तुलाहिकना, जो धारे हमारा पीछा कर रहे हैं, मिन कुल्ल जानिबिन, हमारे ऊपर छा रहे हैं, हमारा पीछा कर रहे हैं हर तरफ से, लाहका युलाहिकु माने पीछा करना, दौड़ाना, जो धारे हमारे पीछे पड़े हुए हैं हर जानिब से। हदीस शरीफ में आया है, यती आलन्नास ज़मानुन, एक ज़माना आएगा, अस्साबिरु फीहिम अला दीनिही, कि उसमें अपने दीन पर सब्र करने वाला ऐसा होगा, कल काबिज़ी अलल जम्र, जैसा कि अंगारे पकड़ने वाला, दीन पर अमल करना अंगारे पकड़ने के मुरादी होगा। वा असना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर्रतन अला आखिर हज़िल उम्मा ईमानहुम बिलगैब वसिक़तहुम बिवादिल्लाह हीनमा सअलहु अमीन हज़िल उम्मा अबू उबैदा इब्न अल जर्राह फ़क़ाल या रसूलल्लाह अल अहद खैरु मिन्ना أسلمنا وجاهدنا معك قال نعم قوم يكونون من بعدكم يؤمنون بي ولم يروني। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बार तारीफ फरमाई इस उम्मत के आखिरी लोगों की, अला आखिरी हज़ील उम्मा से मुराद हम लोग, इस उम्मत के बाद वाले लोगों की तारीफ फरमाई है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बार, ईमानहुम बिलगैब, के वो लोग गैब पर ईमान लाएंगे, इस पर सना किया आपने, उनके ईमान बिलगैब को सराहा आपने, वसिक़तहुम बिवादिल्लाह, उनके अल्लाह के वादे पर एतिमाद और भरोसे को आपने सराहा और तारीफ़ की, जबकि इस उम्मत के अमीन अबू उबैदा इब्न जर्रा ने आपसे पूछा था और कहा था, या रसूल अल्लाह, क्या हम में से कोई अच्छा है, हमसे भी कोई अच्छा होगा सहाबा से भी, कि हम मुसलमान हुए आपके साथ जिहाद किया, तो आपने फरमाया हाँ, एक एतबार से वो तुमसे अच्छे होंगे, जो कौम यकूनून मिन बादिकुम, तुम्हारे बाद आएगी, यूमिनून बी, वो मेरे ऊपर ईमान लाएंगे हालांकि मुझे नहीं देखा, तो मुझे नहीं देखा यानी बग़ैर देखे हुए मुझे मानेंगे, तुमने तो मुझे देख लिया है, तो इस एतबार से वो तुमसे बड़े हुए, वैसे तो सहाबा से तो बड़े हुए नहीं हैं बाद वाले लोग, लेकिन इस ये इम्तियाज़ी शान है कि ईमान बिलग़ैब में ये नबी को नहीं देखते हैं हम, फिर भी नबी को की मोहब्बत हमारे दिल में है, इसको आपने तारीफ से जिक्र फरमाया। अमिन सम्मा फ़इन्ना मुश्किलातीना फ़ी हाज़ा तरीक़ व मुहाफ़ज़तना अला हाज़ा तुरासी नबवी अज़ीम मिन अल उलूम वल अमाल व हिरसना अला रूह हाज़ा दीन नक़ी अल खालिस والعض على كل ذلك بالنواجذ ونفسه يدلنا دلالة واضحة على صحة الهدف والاتجاه وسلامة الأفكار والأرواح وكفيل بالفلاح في الدنيا والنجاة بالآخرة إن شاء الله ومن ثم من ثم من dear for من انگریزی میں جیسے ثم من dear ایسی عربی میں मिन समा यानी दियर फोर, इसलिए ये बात अब कहते हैं इन्ना समा माने वहाँ, लेकिन मिन समा के साथ मायने हो जाएंगे दियर फोर के, दियर माने वहाँ, लेकिन फोर के साथ लग जाएगा तो इसलिए, मिन के साथ लग जाएगा तो मिन समा यानी इसलिए, इसी मिन होना लिखा के मायने भी हुई, मिन होना के मायने भी हुई, इसलिए हमारी मुश्किलात थी हज़रत तरीक़ इस रास्ते में जो हैं, यानी दीन के रास्ते में जो हमें मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, वो मुहाफ़ज़तना या मुहाफ़ज़तना भी कह सकते हैं, यानी फ़ी हज़रत तरीक़ फ़ी मुहाफ़ज़तना, या मुहाफ़ज़तना मुश्किलात पर अर्थ कर दो, या फ़ैन्ना मुश्किलातीना व मुहाफ़ज़तना मनसूब है, क्योंकि इन्ना का इसमें मुश्किलातीना, फिर जर क्यों आ रहा है, जमा अलिफ अलिफ ता ज़ाइदतैन वाली जमा है ना, अलिफ ता ज़ाइदतैन की जमा है, तो हमारी मुश्किलात इस रास्ते में अलिफ ता ज़ाइदतैन की जमा समझे जी जी, तुम लोग क्या कहते हो उसको, नहीं अलिफ ता ज़ाइदतैन की जमा को जमा मौना सालिम कहते हो, हम लोग कहते हैं जमा बिल अलिफ व ता अल मज़ीदतैन, किसने दिया ये नाम, इब्न हिशाम नहवी ने कहा, ये कहने के बजाय ये कहो, हमने उनकी बात मान ली,
इसलिए हम कहते हैं जमा बिल अलिफ व ताए अल मजीद तैन। इब्ने हिशाम ने कहा है कि जमा सालिम के बजाय ऐसे कहो, फिर उसका नुक्ता भी बयान किया जो तुम नहीं समझ पा रहे हो, क्योंकि तुमने पढ़ी नहीं, तो तुम यूँ देख रहे हो कि क्या कह रहे हो, क्योंकि तुमने वो किताब पढ़ी नहीं है ना। कौन सी? खतरुन नदा। उन्होंने कहा जमा मोन सालिम ना कहो, बल्कि क्या कहो? जमा बिल अलिफ व ताए अल मजीद तैन। फिर उसकी उन्होंने तवजीह भी की, ऐसे क्यों कहना है, ऐसे क्यों नहीं कहना। फ़ैन मुश्किल आती ना फी हज़त तरीक, तो हमारी मुश्किल जो इस रास्ते में है वो मुहाफ़ज़ताना अला हज़रत तुरासिन नबवी, और हमारा तहफ़्फ़ुज़ करना, हमारा बाकी रखना इस मीरास नबवी को, अज़ीम को, मिनल उलूम, चाहे वो उलूम नबूवत हों चाहे अमल नबूवत हों, इस नबवी मीरास को क्या रखना? बाकी रखना। व हिरसना, और हमारा हिरस करना इस दीन की रूह को बाकी रखने पर, हमारी ख्वाहिश, हमारी चाहत, इस हमारी मोहब्बत इस दीन की रूह के लिए, अन्नकी जो साफ़ सुथरा दीन है, खालिस दीन है, उसकी रूह बाकी रहे, इसके लिए हमारी मोहब्बत। वलअब अला कुल्ली ज़ालिका बिन नवाजिज़, और दीन को दांतों से मजबूती से पकड़ लेना, हुआ नफ्सहू, यही चीज़ें हैं यदुल्लुना, जो ख़ुद हमें बताएंगी, दलालतन वाज़ेहतन, वाज़े तौर पर, अला सेहतिल हदफ, हमारा मकसद के सही होने पर बताएंगी कि सेहत हदफ क्या है, और इत्तिजाह माने रुख का सही होना क्या है, ये ख़ुद हमें सही रुख दे देंगी। जब हमारी ख्वाहिश होगी कि दीन पर अमल करें, तो उससे ख़ुद हमें क्या मिल जाएगा? सही रुख मिल जाएगा। यदुल्लुना, ये हमारी दीन की मोहब्बत, यदुल्लुना की ज़मीर ऊपर लौट रही है कि दीन की मोहब्बत, हिर्स अलद दीन, दीन की हिर्सी यदुल्लुना हमें दलालत करेगी, वाज़े तौर पर हमारी दलालत करेगी, हमारी रहनुमाई करेगी, अला सेहतिल हदफ, सही हदफ पर, वल इत्तिजाह और सही रुख पर, और सलामतिल फिक्र और सलामती अफकार पर, वल अरवाह और सलामती है रूह पर, वह कफ़ील उन बिल फलाह, और ये दीनी ख्वाहिश और दीनी ज़ौक़ ये कफ़ील यानी ज़ामिन है दुनिया और आखिरत में कामयाबी का। कफ़ील माने ज़ामिन, ये दीनी ज़ौक़ और दीनी हिर्स ये कफ़ील है फलाह की, यानी ज़ामिन है दीन में दुनिया में कामयाबी का, और नजात फ़िल आखिरा और आखिरत में नजात का इंशाअल्लाह ताला। وقد بشر لسان النبوة هذا الجيل المؤمن بكون على الحق وسلامتي عن الفتن والخطر وثباتي على الجادة الى يوم القيامة فقال صلى الله عليه وسلم। لسان النبوت ने इस मोमिन नस्ल को बिशारत सुनाई है। किस मोमिन नस्ल को? जिसकी ख्वाहिश हो दीन पर क्या रहना, कायम रहना। ऊपर का खुलासा क्या हुआ? अपनी जो ख्वाहिश होगी वही खुद रास्ता दिखाएगी, दीन की ख्वाहिश, दीनी ज़ौक। तो इस मोमिन नस्ल को जो जिसकी ख्वाहिश दीन की हो उसको लिसान नबूवत ने बिशारत दी है। किस चीज़ की? बिकौनी अलल हक, उनके हक पर रहने की, कि वो हक पर रहेंगे वो लोग जो ऐसे दीन के पाबंद होंगे, दीन के हरीस होंगे, वो मोमिन नस्ल दीन पर रहेगी, वो सलामती यानी फितन, और वो फितनों से और ख़तरों से क्या रहेगी? महफूज रहेगी। और सबाती अलल जाद्दा, और शाहराह पर क्या रहेगी? वो साबित कदम रहेगी। इला यौमिल क़ियामा, कब तक? क़यामत तक। चुनांचे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला तज़ालु ताइफ़तुम मिन उम्मती ज़ाहिरीन अलल हक़ ला यज़ुर्रुहुम मन ख़ज़लहुम हत्ता यातिया अम्रुल्लाहि वहुम कज़ालिक, कि मेरी उम्मत का एक ताइफ़ा वो हक पर कायम रहेगा। ताइफ़ा माने एक गिरोह, मेरी उम्मत का एक गिरोह, ज़ाहिरीन अलल हक़, हक पर कायम और दायम और गालिब और अपनी शान के साथ ज़ाहिर और बाहिर रहेगा। किस पर? हक पर, मतलब हक पर चलता रहेगा, ज़ाहिरीना और दबेगा नहीं, बल्कि पूरी शान के साथ। ला यज़ुर्रुहुम मन ख़ज़लहुम, उनको कोई नुकसान नहीं पहुँचाएगा वो जो मन ख़ज़लहुम, जो क्या करें, रुसवा करें। खजाला माने हैं
ऐसा तर्जुमा सही नहीं होता है। खजा माने है मदद ना करना, खजा माने मदद ना करना, जो उनकी मदद से हाथ उठाए वो उनका कोई नुकसान नहीं कर पाएगा। ला यदुर्रहुम मन खज़लहुम, जो कोई उनकी मदद करे या ना करे वो उनका क्या ना करेगा, कोई नुकसान नहीं करेगा। वो नुकसान नहीं पहुंचाएगा जो उनका साथ ना दे, कोई साथ छोड़े कोई मुखालफत करे तो भी उनका क्या नहीं करेगा, नुकसान नहीं करेगा। हत्ता याती अम्रुल्लाह, यहाँ तक कि अल्लाह का मामला आ जाएगा, यानी क़यामत, क़यामत आ जाएगी। ओम कज़ालिक, वो इसी तरह रहेंगे। किस तरह, इस तरह साबित कदम, किस पर, दीन पर, हक पर। वो ताइफा वो अहले हक का है, कोई ताइफा से मुराद ये नहीं है कि एक जमात, कि वो नदवी है वो ताइफा, ऐसा नहीं कि नदवे वाले का एक ताइफा, या वो हनफी ताइफा है वो, या अहले हदीस का ताइफा है। ताइफा में जो भी हक पर है वो सब वो ताइफा बनेंगे, कुछ उसमें नदवी भी होंगे, कुछ कासमी भी होंगे, कुछ हनफी भी होंगे, कुछ शाफई भी होंगे, कुछ अहले हदीस भी होंगे, सब मिल करके वो जो हक़ वाले हैं वो क्या बनेंगे, वो एक ताइफा बनेंगे, वो अलग ताइफा है। और जो हक पर कायम नहीं रहेगा वो छट जाएगा, चाहे वो नदवी हो, चाहे कासमी हो, चाहे हनफी हो, चाहे शाफई हो, वो अलग ताइफा है वो जो हक़ पर कायम रहेगा। समझ गए ना, ताइफा से मुराद कोई आदमी अपने गिरोह को ना कहे कि हम ही वो ताइफा है। ताइफा मंसूरा में अपने आप को हर एक आदमी एक अपने ताइफा को ना बताए, उसमें सब लोग हैं उस ताइफा में, जो भी हक पर कायम है वो सब लोग उस ताइफा में। समझ गया, ताइफा मंसूरा में सब लोग हैं जो भी हक पर कायम है। सिराते मुस्तकीम।